दोस्तों ये गरीब बूढ़ा व्यक्ति सब्जी को काट कर उसमें फूल लगाकर अपनी पत्नी को बर्थडे के दिन गिफ्ट देता है, जिसे देखकर ये बूढ़ी दादी माँ बहुत ही खुश हो जाती है। लेकिन तभी वहाँ पर एक दूसरा बूढ़ा व्यक्ति आकर दादी माँ का मजाक उड़ाने लगता है और फूल को छीन कर जमीन पर फेंक देता है। इस वजह से इस दादी माँ को बहुत बुरा लगता है, जिसके बाद से ये बूढ़ा व्यक्ति अपनी पत्नी के लिए लकड़ी की मदद से एक फूलदान को बनाने लगता है। लेकिन दोस्तों आगे क्या हुआ ये देख से पहले अगर आप अपनी दादी माँ से प्यार करते हैं तो दादी माँ के लिए कमेंट्स में दिल टाइप करें और इस वीडियो को लाइक करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं यह कोई कसम नहीं है, बस मैं यह देखना चाहता हूं कि आप अपनी दादी माँ से कितना प्यार करते हैं। तो दोस्तों इस बूढ़े व्यक्ति ने बहुत ही मेहनत करके लकड़ी की मदद से अपने पत्नी के लिए फूलदान को बना दिया है, जिसके ऊपर इस बूढ़े व्यक्ति ने बहुत ही गजब की कलाकारी की है, जिसे देखने में बहुत ही ज्यादा कमाल का लग रहा है। और जब ये बूढ़ा व्यक्ति इस फूलदान को के जाके अपनी पत्नी को देता है तो इसे देखने के बाद ये बूढ़ी दादी माँ बहुत ही खुश हो जाती है। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।